हाँ बच्चों, आपका होस्ट और दोस्त फिर से आ गया है आपको नई आवाज़ें सुनाने। अब बिल्ली की आवाज़ें सुनेंगे आज। जैसे मेल भी बिल्ली कैसे बोलती है, फीमेल और छोटे बच्चे कैसे बोलते हैं बिल्ली के, आपको आज मैं बताऊंगा। जो छोटा बच्चा है वो कैसे बोलता है। ये होगा छोटा बच्चा कैसे बोलता है, और बिल्ली कैसे बोलती है। कुछ और बिल्लियाँ। और जब बिल्ली लड़ती है एक दूसरे से तो ऐसे बोलती है। तो और मेल बिल्ला कैसे बोलता है। और बिल्ली को कैसे बुलाता है वो।